Now let's talk about coupon structure. Look, there may be various types of coupon structures. One is fixed coupon, and other one is variable coupon. If we talk about variable coupon, we may have floating rate notes or simply floaters, and variable rate notes. And inverse floating rate notes or inverse floaters. So we will discuss it one by one. Let's talk about floating rate notes or floaters. Here coupon is equal to reference rate plus margin, like it is equal to London Interbank Offered Rate plus 50 basis points. Say for example, there is a $1,000 par value bond, and it is issued at 100 basis points. In fact, better I say 90 days London Interbank Offered Rate. Means the coupon payment is made quarterly, hence the reference rate we will choose is also the 90 days rate. Now this LIBOR is a floating rate which keeps on changing day by day, month by month, quarter by quarter, year by year. So you have not committed a fixed interest like I will be paying 8% per annum, not like that. Whatever is LIBOR, you will add 100 point to it. That will be your annual rate of interest. But if you are interested in making quarterly payment, divide that rate by 4 and calculate the amount of interest. Now, suppose current LIBOR is equal to 3%. Hence, coupon rate will be equal to 3% plus 1%. Now, what is basis point? Oh, yeah, I forgot to tell you that 100 basis points is equal to 1%, 25 basis points is equal to 0.25%, 200 basis point is equal to 2%. So, here 100 basis point is 1%, we'll be paying 4%. Per annum for the quarter. So coupon amount is equal to $1,000 into 4% into 3 months divided by 12 months. So that is effectively $10. So this is floating rate note.
Now, the reference rate may be other rates like in India. You can use India, we don't have LIBOR. India, we have MIBOR, Mumbai Interbank Offered Rate. Or you can refer MIBID. Or you can refer PLR, prime lending rate of any bank. Or reference rate may be repo rate or reverse rate or bank rate or any other fluctuating rate. That may be the reference rate. Now, what happens in case of floating rate notes? That neither the company nor the investor feel at disadvantage. मान लो आपकी कंपनी ने 8% कूपन बॉन्ड इशू किया 10 साल के लिए और अगले साल मार्केट में रेट बढ़ के 10% हो गया. नाउ इन्वेस्टर विल फील स्टक्ट, अरे यार मैं 8% वाले बॉन्ड में लॉक हो गया जबकि मार्केट में तो रेट कितना चल रहा है 10. ऑन द अदर एंड इफ रेट गोज डाउन टू 6% कंपनी विल फील बैड, अरे हमने कहा 8% का कमिटमेंट कर लिया अब तो मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट 6% ही रह गया है. तो एटलीस्ट वन ऑफ द टू पार्टीज विल फील एट डिसएडवांटेज. वाइल इन फ्लोटिंग रेट नोट्स द रेट ऑफ इंटरेस्ट टू बी गिवन इज एट पार विद द मार्केट. तो जो मार्केट में है वो है. अब अगर इन्वेस्टर को कम मिल रहा है तो वो सोचेगा मार्केट में यही रेट चल रहा है. कंपनी को ज्यादा देना पड़ रहा है तो इट विल नॉट बी सैड बिकॉज मार्केट में तो यही रेट चल रहा है. नाउ व्हाट इज वेरिएबल रेट नोट? Here the margin is also not fixed. जैसे अभी ऊपर के एग्जाम्पल में हमने 100 बेसिस पॉइंट्स का मार्जिन लिया, लेकिन अगर वेरिएबल रेट नोट है तो मार्जिन का अमाउंट, मार्जिन का रेट भी फिक्स नहीं किया जाएगा और वो भी वेरिएबल हो सकता है जो डिपेंड करेगा कि कंपनी ने किस तरह का प्रॉमिस किया है. नाउ लुक, चाहे फ्लोटिंग रेट नोट हो या वेरिएबल रेट नोट हो, दोनों ही केसेस में इश्यूअर को एक रिस्क है कि अगर रेफरेंस रेट काफी ज्यादा बढ़ जाती है तो इश्यूअर को बहुत ही हाई पेमेंट करना पड़ेगा और इसीलिए यहां पर एक प्रोविजन किया गया है. इश्यूअर में कीप कैप, नाउ दैट इज इक्वल टू मैक्सिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट. सपोज इन द एग्जाम्पल अबव एग्जाम्पल, इफ लिबोर गोज अप टू 10%, देन 10 + 1 11% विल बी द कूपन पेमेंट फॉर दैट पर्टिकुलर क्वार्टर डिवाइडेड बाय 4 ऑब्वियसली फॉर क्वार्टरली एडजस्टमेंट. नाउ दैट विल बी टू हाई फॉर द इश्यूअर, सो ही मे डिसाइड अ कैप दैट इन एनी केस आई विल नॉट पे मोर देन 6% पर एनम. Hence, this cap will protect issuer, that is one who issued the bond. On the other hand, there may be a floor also, and floor will protect investors. What does that mean? कि अगर reference rate जैसे LIBOR काफी कम हो जाती है, 0% हो जाती है, तो इन्वेस्टर विल बी एट अ लॉस कि उसको तो सिर्फ 1% ब्याज ही मिलेगा. एक फ्लोर डिसाइड की जा सकती है कि इन एनी केस 2.5% से कम इंटरेस्ट इन्वेस्टर को नहीं मिलेगा, सो दैट फ्लोर विल प्रोटेक्ट इन्वेस्टर. नाउ देयर इज वन एक्साइटिंग प्रोडक्ट, इनवर्स फ्लोटिंग रेट नोट. एन एग्जाम्पल विल रियली मेक इट क्लियर. एंड हियर द कूपन रेट may be say 10% minus 2 times LIBOR. It's like this. So if LIBOR is 3%, then coupon rate will be equal to 10% minus 2 into 3%, which is actually 6%. So 10 minus 6% will give you 4%. What happens in case of inverse floating rate notes or inverse floaters? If the rate of interest in market, that is the reference rate, increases, then investor will be getting lower interest. On the other hand, if market rate reduces, investor will be getting a higher rate.
This 2 is a multiplier. You can keep it 1 also. But there is a risk. Maan lo, is case mein agar LIBOR 6% ho jaye. So 6 into 2 will be 12. Now 10% minus 12% will be minus 2%. Matlab, company will not give interest to investor. Rather, investor will give interest to the company. Therefore, to avoid negative interest, there may be a floor of say 0%. That in none of the cases interest payment will be less than 0%. Okay, so this is one thing, that is variable coupon. Okay, now there may be other things also. So let's talk about number 3. Step up bonds. अब जैसा कि ये नाम सजेस्ट कर रहा है, स्टेप अप बॉन्ड का मतलब एक ऐसे बॉन्ड से है जिसमें शुरू में रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगी और बाद में रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ जाएगी, और वो अनसर्टेन नहीं होगी, ये पहले से डिसाइड कर लिया जाएगा कि बाद में बढ़ने पर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी होगी. से 4% पर एनम इंटरेस्ट फॉर फर्स्ट 2 ईयर्स, देन 5% per annum interest for next 2 years, 2 plus 2, 4 years. Then 6% per annum interest for remaining 3 years. So it's a 7 years bond and the rate of interest increases. Step up bond. Now, जैसे कि हमने कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन के बारे में पढ़ा, तो वो कॉल और पुट ऑप्शन यहां भी हो सकता है. इट मे ऑल्सो हैव कॉल ऑप्शन. ऑब्वियसली एट अ फिक्स्ड प्राइस, यानी कि अगर कंपनी अपना बॉन्ड वापस बुलाती है तो किस भाव पे वापस बुलाएगी, ये प्राइस पहले से ही तय हो जाएगा. कॉल ऑप्शन कंपनी कब एक्सरसाइज करेगी? जब मार्केट प्राइस बहुत ज्यादा हो जाए. मार्केट प्राइस कब ज्यादा होगी? लुक, मार्केट प्राइस तब ज्यादा होगी जब मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो और स्टेप अप बॉन्ड का रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ही ज्यादा हो. इफ मार्केट रेट इज लेस देन कूपन रेट, से फॉर एग्जाम्पल मार्केट रेट इज जस्ट 3% वाइल coupon rate is 6% in the third step, then bond will be at a premium. अगर market rate कम है और coupon rate ज्यादा है तो bond premium पे होगा. Say a price of ₹1100. Now, call rate is suppose ₹1020. मतलब कंपनी को राइट है कि वो 1020 रुपए में अपना बॉन्ड रिडीम कर सकती है. मार्केट प्राइस अगर 1100 रुपए है, इन दिस केस इश्यूअर विल एक्सरसाइज कॉल ऑप्शन. मतलब मार्केट में रेट बहुत ही कम है और स्टेप अप होने की वजह से इन्वेस्टर को जो रेट मिल रहा है वो बहुत ज्यादा मिल रहा है, तो फिर इश्यूअर डेफिनेटली ऐसे केस में अपने कॉल ऑप्शन को एक्सरसाइज कर लेगा. ये स्टेप अप बॉन्ड हो गया. फिर कूपन का एक स्ट्रक्चर और भी हो सकता है, और वो है क्रेडिट लिंक्ड कूपन्स. लुक, बॉन्ड्स में काफी कस्टमाइजेशन की गुंजाइश होती है. देयर इज अ रूम फॉर कस्टमाइजेशन, और इशूइंग कंपनी जैसे चाहे अपने बॉन्ड को कस्टमाइज कर सकती है,
ऑब्वियसली ये किसी भी तरह का बॉन्ड डिजाइन करे, लेकिन एक बात को जरूर ख्याल रखा जाएगा कि इन्वेस्टर किस तरह का बॉन्ड पसंद करता है, क्योंकि फाइनली इन्वेस्टर को ही ये बॉन्ड खरीदना है। तो ये देखा जाएगा कि जो बॉन्ड हम डिजाइन कर रहे हैं, क्या इन्वेस्टर उस तरह का बॉन्ड डिमांड करता है, या उसकी रिक्वायरमेंट उससे फुलफिल होती है, तो फिर कंपनी ये वैरायटी ऑफ बॉन्ड्स को डिजाइन करेगी। नाउ व्हाट विल हैपन हियर इज योर कूपन, शुरुआत में तो आप कूपन फिक्स कर देते हैं, बट कूपन इंक्रीजेस। इफ क्रेडिट रेटिंग गोज डाउन, लुक, क्रेडिट रेटिंग बढ़ जाने का मतलब है, सॉरी, क्रेडिट रेटिंग गिर जाने का मतलब है प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट बढ़ गई, गुडविल कम हो गई। ऐसे केस में इन्वेस्टर का तो नुकसान हो जाएगा, जिस बॉन्ड की रेटिंग कम हो जाए उसका तो मार्केट प्राइस कम हो जाएगा। तो इन्वेस्टर को इस रिस्क से बचाने के लिए कूपन को इंक्रीज कर दिया जाएगा। अब कूपन जैसे इंक्रीज होगा तो इन्वेस्टर को बॉन्ड फिर से अट्रैक्टिव दिखने लग जाएगा और बॉन्ड की मार्केट प्राइस वापस से बढ़ जाएगी। इफ एन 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 कूपन रिड्यूसेस, इफ क्रेडिट रेटिंग गोज अप, क्रेडिटिंग बढ़ेगी, गुडविल बढ़ेगी तो मार्केट की प्राइस बढ़ जाएगी बॉन्ड की। एट द सेम टाइम क्रेडिट रेटिंग बढ़ गई है तो अब कंपनी कम इंटरेस्ट देना चाहेगी, तो कूपन रिड्यूस कर दिया जाएगा इन दिस केस। बट कीप इन माइंड, यहां दिस इज बेनिफिशियल टू इन्वेस्टर, बट एट द सेम टाइम हायर कूपन विल पुट मोर लोड ऑन कंपनी, हैंस प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट में इंक्रीज। एक तरफ तो आप खुश हैं कि मेरी कंपनी की रेटिंग कमजोर हो गई, कंपनसेट करने के लिए मेरी कंपनी मुझे ज्यादा कूपन दे रही है, पर कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन वैसे ही वीक है, और ऐसे में आपको ज्यादा कूपन दिया जाएगा तो और फाइनेंशियल बर्डन आएगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट और भी बढ़ सकती है। नेक्स्ट जो कूपन टाइप हो सकता है वो हो सकता है पेमेंट इन काइंड। क्या होगा यहाँ पे, मैं आपको लिख के बताता हूं। डोंट पे कूपन इन कैश। 1,000 रुपए का बॉन्ड है, 80 रुपीज कूपन देने की बारी आई फर्स्ट ईयर एंड पर, तो वो 80 रुपीज आपने बॉन्ड की वैल्यू में ऐड कर दिया। मतलब ये हुआ कि एक तरह से आपने कूपन इन्वेस्टर को दे दिया और इन्वेस्टर ने वो अमाउंट री इन्वेस्ट कर दिया, तो इफेक्टिवली इन्वेस्टर के हाथ में कुछ भी नहीं गया। तो अब बॉन्ड की वैल्यू 1,000 रुपीज होने की जगह 1,080 हो गई। अब नेक्स्ट ईयर जो इंटरेस्ट पे किया जाएगा वो इंक्रीज वैल्यू पर पे किया जाएगा, इनफैक्ट पे भी नहीं, कैलकुलेट किया जाएगा। नेक्स्ट कूपन विल बी कैलकुलेटेड ऑन दिस इनहेंस्ड प्रिंसिपल। तो इफेक्टिवली ये एक जीरो कूपन बॉन्ड जैसा ही हो गया, और इस केस में लमसम अमाउंट एट द एंड इन्वेस्टर को मिलेगा। किसके लिए इस तरह का बॉन्ड बेनिफिशियल है? ऐसे इश्यूअर्स जिनके कैश फ्लोज शुरुआत में कम हैं, क्योंकि उनका प्रोजेक्ट अभी मॉरेटोरियम पीरियड या जस्टेशन पीरियड में है, स्टेब्लिश भी हो रहा है, तो इनिशियली वो रीपे करने की पोजीशन में नहीं है, लेकिन एक बार उनका प्रोजेक्ट स्टेब्लिश हो जाए देन दे विल बी इन अ पोजीशन टू रीपे दैट। तो फॉर दिस पर्पस इस तरह के बॉन्ड इशू किए जा सकते हैं। अब डेफिनेटली इन्वेस्टर को थोड़ी रिस्क यहाँ पर फील होगी, क्योंकि उसको लगता है कि कूपन भी अक्रू हो रहा है, आई एम नॉट गेटिंग एनीथिंग, और 5 साल बाद जब लमसम अमाउंट देने की बारी आएगी
तब कंपनी अगर कहीं डिफॉल्ट कर दे तो रिस्क ज्यादा फील होगी और इसीलिए हायर यील्ड ऑफर की जाएगी, यानी कि जो कूपन रेट यहाँ पे ऑफर किया जाएगा वो ज्यादा होगा। नाउ द नेक्स्ट थिंग इज डेफर्ड कूपन बॉन्ड्स। नाम से भी थोड़ी क्लैरिटी आपको आती होगी यहाँ पे। इसका एक नाम और भी होता है, स्प्लिट कूपन बॉन्ड्स। क्या होगा इस केस में, आपने एक बॉन्ड इश्यू करा और आपने बोला से नो कूपन मींस नो इंटरेस्ट टिल थर्ड ईयर एंड 8% कूपन फ्रॉम ईयर 4 to 8। सो दैट इज इजेंशियली अ डेफर्ड कूपन बॉन्ड। कौन सी कंपनी इसके लिए इस तरह का बॉन्ड इश्यू करना बेनिफिशियल है? गुड फॉर प्रोजेक्ट्स हैविंग लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड। अगर आपने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है जिसके लिए आपने बॉन्ड इश्यू किया था और उसको स्टेब्लिश होने में ज्यादा समय लग रहा है, तो आप डेफर्ड कूपन बॉन्ड इश्यू कर सकते हैं। वी कैन से दैट जीरो कूपन बॉन्ड इज अ टाइप ऑफ डेफर्ड कूपन बॉन्ड, क्योंकि जीरो कूपन बॉन्ड में तो सारे ही कूपन डेफर कर दिए जाते हैं और मैच्योरिटी के टाइम पर लंपसम पेमेंट किया जा सकता है, किया जाता है। और वी कैन ऑल्सो से दैट स्टेप अप बॉन्ड इज अ टाइप ऑफ डेफर्ड कूपन बॉन्ड, क्योंकि स्टेप अप बॉन्ड में भी आप क्या करते हैं, शुरू में कम कूपन देते हैं बाद में ज्यादा। अब शुरू में कितना कम दिया आपने, जीरो, बाद में ज्यादा दे दिया, तो ये हुआ डेफर्ड कूपन बॉन्ड। चलिए टाइप्स ऑफ कूपन्स के बाद में हम लोग बात करते हैं इंडेक्स्ड, ओ ओ इंडेक्स लिंक्ड बॉन्ड्स के बारे में। What is index linked bond? Either interest or principal. Is linked to any index. Now what is index? Index like Nifty or Sensex, which are actually equity indices, or Nifty commodity index, which is actually a commodity index, or some inflation index like consumer price index or wholesale price index। मतलब या तो इंटरेस्ट को या प्रिंसिपल को या दोनों को किसी इंडेक्स से लिंक कर देंगे। सो इजेंशियली ये फ्लोटिंग रेट ही हुआ, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज होता रहेगा या फिर प्रिंसिपल का अमाउंट चेंज होता रहेगा उस इंडेक्स के चेंज होने के साथ में। सो दैट इज इंडेक्स्ड लिंक्ड बॉन्ड्स। अब इसका जो एक टाइप है वो है इंटरेस्ट इंडेक्स बॉन्ड, मतलब इंटरेस्ट को इंडेक्स के साथ में चेंज करते जाएंगे मगर प्रिंसिपल में कोई चेंज नहीं होगा। इसीलिए इस बॉन्ड का एक दूसरा नाम भी है और वो नाम है प्रिंसिपल प्रोटेक्शन बॉन्ड। हियर इंटरेस्ट
changes with change in index. एग्जाम्पल के लिए हमने बोला एक $1,000 पार वैल्यू बॉन्ड है, मे बी हैविंग 5 years मैच्योरिटी. एंड कूपन इज इन्फ्लेशन रेट प्लस 2%. इजेंशियली ये एक फ्लोटिंग रेट नोट ही हो गया कि इन्फ्लेशन रेट सपोज ईयर वन में 5% है तो कूपन रेट विल बी 5% प्लस 2%. That is equal to 7%. Or redeemable at par बस केवल इंटरेस्ट को इन्फ्लेशन के हिसाब से एडजस्ट कर लिया जाएगा और प्रिंसिपल एट पार ही रहेगा. ये एक बात हुई. अब दूसरा जो एग्जाम्पल हम ले सकते हैं यहां पे वो है इंडेक्स्ड एन्यूटी बॉन्ड. आप याद करिए एन्यूटी बॉन्ड या अमोर्टाइजेशन वाले बॉन्ड से हमारा क्या मतलब था, जहां पर इक्वल अमाउंट में इंटरेस्ट और प्रिंसिपल दोनों पे किया जाता है. जैसे ये एग्जांपल लास्ट जो हम लोगों ने देखा था कि बॉन्ड की पार वैल्यू 1,000 रुपीज है लेकिन 250.46 के 5 इक्वल पेमेंट में सब कुछ यहां पर दिया जाएगा, जिसमें इंटरेस्ट भी है इंक्लूडेड एट द रेट ऑफ 8% पर एनम और रिमेनिंग अमाउंट प्रिंसिपल को इंडिकेट करेगा. हम चाहें तो इसी में एक कॉलम और ऐड कर सकते हैं एंड ये इंस्टॉलमेंट का कॉलम मैं हटा देता हूं. एक कॉलम आएगा बैलेंस. बैलेंस कैसे कि 1,000 का आपका बॉन्ड था और उसमें से 170 आई गेस इट वाज नॉट 1,000 आई विल हैव टू जस्ट चेक इट. हाँ 1,000 था, उसमें से प्रिंसिपल पे हो गया 170. ओके तो फिर बैलेंस बचा 829 एंड देन फिर 829 में से प्रिंसिपल पे हो गया 184 एंड सो ऑन. तो व्हाट आई एम सेइंग इज 250 रुपीज का 5 साल तक पेमेंट हो रहा है 1,000 रुपीज के बॉन्ड में. ये 250 वाला बॉन्ड एन्यूटी बॉन्ड है और इस 250 में प्रिंसिपल भी है और इंटरेस्ट भी है और जब 170 का प्रिंसिपल आप रीपे करते हैं तो बैलेंस 829 बचता है, देन 645, 446, 231 एंड 0. सो दिस इज हाउ द बॉन्ड इज अमोर्टाइज्ड. नाउ व्हाट हैपेंस, सपोज ये 2 साल तक 8% इंटरेस्ट पेमेंट करने के बाद में और आउटस्टैंडिंग बैलेंस बचा है 645.45 और ये इंडेक्स्ड एन्यूटी बॉन्ड है और मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट आपने बोला था कि आप इन्फ्लेशन रेट प्लस 2% जितना इंटरेस्ट दोगे, 8% नहीं बोला था सपोज, पर जिस समय आपने इन्फ्लेशन प्लस 2% कहा था तब इन्फ्लेशन का रेट 6% था तो इजेंशली इफेक्टिवली इंटरेस्ट रेट 8% हो गया था. उसके हिसाब से ये पूरा अमोर्टाइजेशन टेबल बना था लेकिन 2 साल निकलने के बाद में इकोनॉमी में इन्फ्लेशन बढ़ गया और 6% से इन्फ्लेशन बढ़ करके 7% हो गया. तो आपने कहा था आप इन्फ्लेशन प्लस 2% देंगे यानी 7 + 2 = 9% यू विल बी गिविंग. पहले 8% का इंटरेस्ट आप दे रहे थे उसके हिसाब से ये बॉन्ड बना था, अब आपको 9% देना है तो एक्चुअली ये जो 645 है यहाँ पे लुक हियर ये अब आपका प्रिंसिपल अमाउंट हो गया, रिमेनिंग लाइफ 3 साल हो गई और 9% इंटरेस्ट हो गया. तो अब जो नई इंस्टॉलमेंट आएगी वो ऐसे कैलकुलेट की जाएगी इक्वल टू पीएमटी
Interest is 9% now, and number of years are 3, and the balance outstanding is 645. तो अब जो नई इंस्टॉलमेंट है वो 250 रुपीज होने की जगह पर 254.99 रुपीज हो जाएगी। यही अगर 10% इंटरेस्ट हो जाता, सपोज इन्फ्लेशन 8% होता और इंटरेस्ट 10% होता, इन्फ्लेशन 8 होता तो 8+2 10% इंटरेस्ट हो जाता, तो फिर ऐसे केस में जो रिवाइज इंस्टॉलमेंट हो जाती वो 259.55 हो जाती। तो इस तरह का जो बॉन्ड है वो इंडेक्स्ड एन्यूटी बॉन्ड कहलाएगा। इसको हम लिख लेते हैं कि क्या करना है हमको। दिस इज रीपेमेंट इन इक्वल इंस्टॉलमेंट कंसिस्टिंग ऑफ प्रिंसिपल एंड इंटरेस्ट, बट इंस्टॉलमेंट विल बी रिवाइज्ड विद चेंज इन इन्फ्लेशन रेट। ऑलराइट, ओके। नाउ द नेक्स्ट टाइप इज इंडेक्स्ड जीरो कूपन बॉन्ड। ये जीरो कूपन बॉन्ड ही है। It is a zero coupon bond. In which maturity amount will be revised with change in inflation rate. क्योंकि कूपन तो सेम ही रहना है। कैसे? हमने एक एग्जांपल लिया था, उसी को हम कंटिन्यू कर लेते हैं। ये देखिए, ये जीरो कूपन बॉन्ड का मैंने एक एग्जांपल दिया था आपको। बाकी एग्जांपल्स को मैं यहां से कि एक पार वैल्यू एक बॉन्ड की 1000 रुपीज है, उसकी मेच्योरिटी 5 साल है, जीरो कूपन बॉन्ड है और 6% की ईल्ड है। प्रोबेबली आपने ऐसा प्रॉमिस किया होगा कि इन्फ्लेशन रेट प्लस 3% आप देंगे, और इन्फ्लेशन रेट 3% रहा होगा, 3+3=6 हो गया होगा, से समथिंग लाइक दिस। तो अकॉर्डिंगली वो 1000 रुपीज पार वैल्यू वाला बॉन्ड आपने इश्यू कितने में कर दिया? 747.26। मतलब जो इन्वेस्टर 747.26 में आज बॉन्ड खरीदेगा उसको 5 साल के बाद में 1000 रुपए मिलेंगे, तो उसकी ईल्ड 6% की हो जाएगी। लेकिन अब अगर समय के साथ में ये इन्फ्लेशन का रेट बढ़ गया और ये 3% की जगह पर 5% हो गया, 5+3=8 हो जाएगा। तो मान लो ऐसा, ये देखिए, ये जो जीरो कूपन बॉन्ड था इसका मैंने आपको पूरा एक लोन टेबल बना के बताया था। ये 747 का बॉन्ड है और फिर ये अक्रू होके 792, 839, 890, 943 और 1000 हो जाएगा। और ये कैसे अक्रू हुआ था? ये देखो, 6% इंटरेस्ट ऐड करके, ये आप यहाँ देखिए 6% इंटरेस्ट आपने ऐड करा था। लेकिन 2 साल के बाद में रेट ऑफ इंटरेस्ट 6% की जगह कितना हो गया? 8%, क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ गया। तो अब हम सिंपली क्या करेंगे, इसको 8% कर देंगे, इसको भी 8% कर देंगे और इसको भी 8% कर देंगे। तो पहले 2 साल तो 6% के हिसाब से आपने इंटरेस्ट दिया, लेकिन फिर जब इंटरेस्ट रेट मार्केट में रिवाइज हो गया इन्फ्लेशन रिवाइज होने की वजह से, तो अब आपकी मैच्योरिटी वैल्यू रिवाइज होकर के आपने डिक्लेयर कर दी कितनी, 1057.68। इन्वेस्टर को लास्ट में एक ही अमाउंट मिलना है, बीच में उसको कुछ भी नहीं मिलेगा, ये जीरो कूपन बॉन्ड है। लेकिन कैलकुलेशन कुछ इस तरह से किया जाएगा कि मैच्योरिटी पर उसको कितना अमाउंट मिले। सो दिस इज इंडेक्स्ड जीरो कूपन बॉन्ड। नाउ नंबर 4 इज कैपिटल इंडेक्स्ड बॉन्ड। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। इसका एक सबसे अच्छा एग्जांपल है टिप्स, ट्रेजरी इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड सिक्योरिटी।
जो यूएस ट्रेजरी इशू करती है, यूएस गवर्नमेंट इशू करती है ट्रेजरी इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड सिक्योरिटीज। नाउ व्हाट हैपेंस इन दिस केस? हियर इंटरेस्ट रेट रिमेन्स सेम, से इफ इट इज 7% देन इट विल रिमेन 7% थ्रू आउट द लाइफ ऑफ द बॉन्ड। बट प्रिंसिपल इज एडजस्टेड फॉर इन्फ्लेशन। एग्जाम्पल के लिए हमने बोला पार वैल्यू ऑफ द बॉन्ड इज इक्वल टू डॉलर 1,000। मैच्योरिटी इज जस्ट 3 ईयर्स। एंड कूपन यू प्रोमिस्ड इज 7%। तो अभी होगा क्या यहां पे? हम एक एक्सेल शीट में इसको समझने की कोशिश करते हैं। ईयर 1, 2, 3, इनफैक्ट हम इसको ऐसा कर लेते हैं, ईयर 0, 1, 2, 3, यहां पे इंटरेस्ट और प्रिंसिपल। 0 ईयर में तो मतलब इनिशियली हमने माना कि प्रिंसिपल अमाउंट बिना किसी इंडेक्सिंग के 1,000 है, तो पहला जो इंटरेस्ट आएगा वो सिंपली इस पर 7% आ जाएगा, 70 रुपीज का। लेकिन अब अगर इकोनॉमी में इन्फ्लेशन है और फर्स्ट ईयर में जो इन्फ्लेशन है वो 5% है और सेकेंड ईयर में 4% है और थर्ड ईयर में 3% इन्फ्लेशन है, तो व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज कि जो 1,000 का प्रिंसिपल था इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम 1.05 से, 5% इन्फ्लेशन से बढ़ा देंगे और ये 1,050 हो जाएगा। फिर जो 1,050 है उसको मल्टीप्लाई करेंगे 1.04 से ताकि प्रिंसिपल 4% और बढ़ जाए, और फिर उसके अगले साल में हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे 1.03 से जिससे कि ये बढ़ करके 1124.76 हो गया। अब इंटरेस्ट का ऐसा होगा कि 1050 जो है उसी पर ये D24 पर 7%, तो 1050 पर 7% और ये D25 पर 7%, यानी 1092 पर 7%। तो इन्वेस्टर को कूपन मिलेगा 73.5 एंड 76.44, और लास्ट में जो रिडम्पशन प्राइस उसको मिलेगा वो होगा 1124.76। तो इस तरह से अगर आप कैपिटल इंडेक्स बॉन्ड में कैपिटल की इंडेक्सिंग करते हैं तो इंटरेस्ट रेट को एडजस्ट करने की जरूरत ही नहीं है, वो खुद ब खुद अपने आप ही चेंज हो जाएगा। सो दैट इज समथिंग रियली इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट। चलिए अब हम लोग एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पर आते हैं विच इज कंटिंजेंसी प्रोविजन। कंटिंजेंसी प्रोविजन का मतलब है एन एक्शन विच इज टेकन व्हेन एनी इवेंट एक्चुअली अकर्स। कोई स्पेसिफिक घटना हो, कोई स्पेसिफिक समय आ जाए तब कोई एक्शन ली जाए, दैट इज कंटिंजेंसी प्रोविजन इन केस ऑफ बॉन्ड्स। इन केस ऑफ बॉन्ड्स इट इज नेम्ड एज एम्बेडेड ऑप्शंस। आई होप यू अंडरस्टैंड द वर्ड एम्बेडेड। means integral part, जड़ा हुआ। embedded का अगर आप हिंदी मीनिंग देखेंगे तो you will find it as जड़ाऊ। जैसे अगर आपके पास में एक अंगूठी है और एक सिल्वर रिंग है और उसके अंदर एक स्टोन लगा हुआ है, इट्स पार्ट ऑफ द रिंग, इट cannot be removed easily, so that is embedded। तो एक ऐसा ऑप्शन
जो बॉन्ड के साथ में ही जुड़ा हुआ है उसको हम क्या कहेंगे, एम्बेडेड ऑप्शन कहते हैं, एंड दैट इज एक्चुअली द कंटिंजेंसी प्रोविजन। इफ अ बॉन्ड हैज नो ऑप्शंस अटैच्ड विथ इट, देन इट इज टर्म्ड एज स्ट्रेट बॉन्ड, और ऑप्शन फ्री बॉन्ड Now, what are the examples of options? It may be a call option or a put option. Or option to convert. ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस को हम रिमूव करें और एक बहुत सिंपल स्ट्रेट से हम बात यहां पे करें कि अगर बॉन्ड होल्डर के पास में या इश्यूअर के पास में कोई ऑप्शंस हैं, जैसे कॉल ऑप्शन है, पुट ऑप्शन है, ऑप्शन टू कन्वर्ट है, तो उसके लिए क्या फीचर्स होते हैं उसमें, उस केस में हाउ डू वी ट्रीट इट, दैट इज टर्म्ड एज कंटिंजेंसी प्रोविजन। तो कुछ ऑप्शंस की हम लोग यहाँ बात करते हैं। जैसे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कॉल ऑप्शन के बारे में। कॉल ऑप्शन इज इजेंशियली ऑप्शन टू रिडीम अ बॉन्ड बिफोर इट्स मैच्योरिटी डेट एट अ प्री डिटरमाइंड प्राइस। अब मान लो कंपनी ने 10 साल के लिए एक बॉन्ड इश्यू करा और फिफ्थ ईयर एंड पर अपने लिए एक ऑप्शन रख लिया कि कंपनी चाहे तो 1,000 रुपए वाले बॉन्ड को 1,050 रुपए में रिडीम कर सकती है और वो चाहे तो कंटिन्यू कर सकती है। सवाल ये है कि कोई कंपनी अपने पास ऐसा ऑप्शन रखेगी क्यों, उसको क्या फायदा है? एंड द आंसर इज कि अगर मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट काफी डाउन हो जाता है जबकि कूपन रेट तो कांस्टेंट है एज प्रॉमिस्ड अर्लियर, तो कंपनी विल फील ए डिसएडवांटेज। तो ऐसे में कंपनी अपने इस ऑप्शन को एक्सरसाइज करके और अपने इस डिसएडवांटेज को रिमूव करेगी। कंपनी ने 10% कूपन बॉन्ड इशू कर दिया 10 साल के लिए, फिफ्थ ईयर एंड इट रियलाइज कि मार्केट रेट इज जस्ट 6% व्हाइल इट इज पेइंग 10%, सो इट इज पेइंग वेरी हाई इंटरेस्ट, सो इट कैन पे 1050। यूजुअली कॉल ऑप्शन थोड़ा सा प्रीमियम पर ही होता है, एट पार नहीं होता है, रिडम्पशन एट प्री पार होता है बट कॉल एट प्रीमियम होता है। 1,050 रुपए देकर के कंपनी उन बॉन्ड को कंपल्सरीली रिडीम कर देगी, दैट इज एक्चुअली कॉल ऑप्शन। तो इसका एग्जांपल हम लिख लेते हैं। सपोज देयर इज अ 30 इयर्स बॉन्ड कॉलेबल एट 10th एंड 20th year at rupees 1080 and rupees 1050 respectively। कंपनी ने 30 साल के लिए बॉन्ड इशू किया है और इसकी रिडम्पशन प्राइस जो है पार वैल्यू जो है आई एम सॉरी वो ₹1,000 है और रिडीमेबल एट पार है, लेकिन 10th ईयर के एंड पर कंपनी चाहे तो 1,080 रुपए दे के बॉन्ड को रिडीम कर सकती है और 20th ईयर के एंड पर कंपनी चाहे तो 1,050 रुपए देकर के बॉन्ड को कंपल्सरीली रिडीम कर सकती है, इन्वेस्टर चाहे या ना चाहे। ये एक सिंपल सा एग्जाम्पल हो गया। अब यहां पर जो कंसेप्ट है हम कहेंगे कि अप टू 10 इयर्स, क्योंकि पहला कॉल ऑप्शन 10 इयर्स पर है, उसके पहले कंपनी बॉन्ड को कॉल नहीं कर सकती है, इट इज कॉल प्रोटेक्टेड।
Or you can say that there is a lockout period up to 10 years. Or you can say there is a cushion of 10 years. Or you can say there is a deferment period of 10 years. 10 साल पर पहला कॉल ऑप्शन आ रहा है ना, इसलिए इसको हम बोलेंगे 10 साल तक ये कॉल प्रोटेक्टेड है, लॉकआउट पीरियड 10 साल है, क्वेश्चन पीरियड 10 साल है, डेफरमेंट पीरियड 10 साल है, ऐसा इसको कहा जा सकता है। 10th ईयर को तो देखो, अब इसमें कंसेप्ट क्या होता है, एक फर्स्ट कॉल डेट होता है, और क्या क्या होता है, फिर होता है सेकेंड कॉल डेट, एक होता है फाइनल कॉल डेट, समझ रहे हैं आप इसका मतलब। जो हमने अभी एग्जांपल लिया था उसमें फर्स्ट कॉल डेट जो है वो 10th ईयर है, सेकंड कॉल डेट है वो भी 10th ईयर है, फाइनल कॉल डेट भी 10th ईयर है, फिर एक फर्स्ट पार कॉल डेट भी होता है। यूजुअली कॉल जो है वो प्रीमियम पर होते हैं, लेकिन प्री डिसाइडेड प्राइस पर, लेकिन अगर एट पार भी ऑप्शन हो कॉल करने का कि हम 25th ईयर पर अगर इस बॉन्ड को कॉल करेंगे तो ज्यादा कुछ नहीं देंगे, आपका 1000 रुपए जो प्रिंसिपल अमाउंट था सिर्फ वही देंगे, कोई प्रीमियम ऑफर नहीं किया जाएगा, तो दैट 25th ईयर विल बी फर्स्ट पार कॉल डेट। अब ऑब्वियसली जहां कंपनी के लिए ये एडवांटेजियस है, फॉर इन्वेस्टर्स फॉलोइंग आर disadvantages. देखिए, एक तो loss of excess market price. देखो, मैंने कहा कि ये bond call कब किए जाते हैं, जब market में rate of interest down हो जाए और company को लगे हम unnecessarily 10% दे रहे हैं जबकि market में तो rate 6% हो गया है, तो खत्म करो ऐसे bond को। जब मार्केट का रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा होगा, सॉरी कम होगा, तो ऐसे केस में शेयर प्रीमियम, डिबेंचर प्रीमियम पाया जाएगा। सपोज मार्केट प्राइस जो है वो डिबेंचर की हो चुकी है ₹1120 और कॉल वैल्यू जो है दैट इज जस्ट ₹1050, तो कंपनी 1050 रुपए में बॉन्ड को कॉल कर लेगी और 1050 रुपए इन्वेस्टर को, बॉन्ड होल्डर को दे देगी, जबकि मार्केट में उसकी प्राइस कितनी हो सकती थी बचे हुए कूपन्स के हिसाब से 1120। तो ये जो एक्सेस मार्केट प्राइस है इसका नुकसान इन्वेस्टर उठाएगा। दूसरा नुकसान उठाएगा इन्वेस्टर रीइन्वेस्टमेंट रिस्क का। मैंने कहा है इन बॉन्ड्स को तब कॉल किया जाता है जब मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट डाउन हो गया हो, उस समय पर आपका पैसा आपको लौटा देंगे, गलत समय पर उसको आप रीइन्वेस्ट करने जाएंगे तो लोअर रेट पर ही रीइन्वेस्ट हो पाएगा। और इस डिसएडवांटेज को ही दूर करने के लिए इन्वेस्टर को कुछ एडवांटेज भी ऑफर किया जाता है। भाई मैं क्यों लूंगा ऐसा बॉन्ड जिसमें मुझे डिसएडवांटेज हो, इशूड एट लोअर प्राइस एज कंपेयर्ड टू स्ट्रेट बॉन्ड्स, या तो कह दो इशूड एट लोअर प्राइस या कह दो इशूड एट हायर ईल्ड। मतलब अगर स्ट्रेट बॉन्ड एट पार बिक रहा होगा तो इशू होगा, अगर एट पार तो कॉलेबल बॉन्ड जो है वो एट डिस्काउंट इशू किया जाएगा। अगर स्ट्रेट बॉन्ड एट प्रीमियम इशू हो रहा है तो कॉलेबल बॉन्ड लेस प्रीमियम पर या फिर एट पार पर इशू होगा। Now, what are the types of call option? Look, there are three types of call option. One is European, can be exercised only on call dates. 30 साल वाला bond है, आपने बोला एक तो 10th year पर callable है, 20th year पर callable है. That's it. 10th year end पर एक chance company को मिलेगा. Do you want to call the bonds? And cancel it. If you don't, it's all right. फिर 20th year पर फिर एक चांस मिलेगा कंपनी को,
और कंपनी उन बॉन्ड्स को कॉल कर सकती है। अगर अगर कंपनी सोचे 5th ईयर या 15th ईयर या 25th ईयर या 22nd ईयर या 28th ईयर पर उन बॉन्ड को कॉल करना चाहे तो नहीं कर सकती है। जो कॉल डेट प्री डिसाइडेड है सिर्फ उन्हीं पर ही कॉल किया जा सकता है, उसके पहले या बाद में नहीं। Now, what is American? Callable any time after first call. जहां पर भी फर्स्ट कॉल का चॉइस आया था उसके बाद कभी भी इस ऑप्शन को कॉल किया जा सकता है। मतलब 10th ईयर पर अगर फर्स्ट कॉल आया है तो 10th ईयर से लेकर 30th ईयर तक किसी भी दिन कंपनी चाहे तो इस ऑप्शन को एक्सरसाइज कर लेगी और बॉन्ड्स को कॉल कर लेगी। कॉल प्रीमियम समेत अमाउंट इन्वेस्टर को दे देंगे और उनके बॉन्ड को कैंसिल कर देंगे। इन्वेस्टर के लिए ज्यादा लॉस है इसमें और कंपनी के लिए ज्यादा फायदा। फिर होता है बरमूडा कॉल ऑप्शन। इसमें यू हैव सीरीज ऑफ कॉल डेट्स आफ्टर फर्स्ट कॉल। फॉर एग्जांपल आपने बोला एनी कूपन डेट आफ्टर फर्स्ट कॉल। मान लो एनुअल कूपन पेमेंट होता है साल में एक बार और 10th ईयर पे फर्स्ट कॉल आया तो 10th ईयर, 11th ईयर, 12th ईयर, 13th ईयर, 14th ईयर, 15th ईयर किसी भी ईयर एंड पर कंपनी कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज कर लेगी। कूपन अगर हाफ ईयरली पे होता है तो 10.5 ईयर्स, 11 ईयर, 11.5 ईयर्स, 12 ईयर्स किसी भी समय पर कंपनी इस बॉन्ड को कॉल कर पाएगी। एक छोटी सी बात ध्यान रखिए कि यूरोपियन का ये मतलब नहीं कि बॉन्ड यूरोप में इशू होंगे। यूरोपियन, अमेरिकन और बरमूडा का प्लेस से कोई लेना देना नहीं है। इंडिया में भी इस तीनों तरह के बॉन्ड इशू हो सकते हैं। अब एक और तरह का कॉल ऑप्शन भी होता है जिसको मैं इस कैटेगरी में नहीं, मैं एक अलग कैटेगरी में रखूंगा। देखो, हमने कॉल ऑप्शन का बेसिक पर्पस ये समझा कि अगर मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट गिर जाए और इसकी वजह से बॉन्ड की वैल्यू काफी बढ़ जाए तो कंपनी बॉन्ड की वैल्यू 1000 से बढ़ के 1150 रुपए हो गई और कंपनी ने कॉल रेट डिसाइड कर रखा था 1050 रुपए। इवन इफ द मार्केट प्राइस इज 1150, कंपनी कैन कॉल द बॉन्ड एट 1050। सो दैट इज एडवांटेज टू द कंपनी एंड डिसएडवांटेज टू द इन्वेस्टर। नाउ व्हाट इज मेक होल कॉल ऑप्शन? हियर द call price is equal to sum of present value of remaining coupons where present value is calculated with current market rate. 20 साल वाला बॉन्ड है, 10 साल ऑलरेडी निकल गए हैं, या यूं कहो 8 साल निकल गए हैं, 12 साल और बचे हैं। कंपनी ने 8% कूपन प्रॉमिस किया था तो अभी अगले 12 साल तक कंपनी 80-80 रुपीस कूपन देती रहेगी, लेकिन मार्केट में रेट डाउन होके 5% हो गया है। तो जो रिमेनिंग 80-80 रुपीस कूपन है और लास्ट में जो 1000 रुपीस का प्रिंसिपल है, इन सब की डिस्काउंटिंग 5% से करके टोटल लगा लेंगे और ऑब्वियसली वो प्रीमियम पर प्राइस आएगा, जैसे कि 1150 रुपए सपोज फॉर एग्जाम्पल। तो 1150 रुपए जो रेट होगा मार्केट का, मतलब इसेंशियली जो कॉल प्राइस है ना वो फेयर वैल्यू या यूं कहो मार्केट वैल्यू के बराबर ही हो जाएगी। तो क्वेश्चन अराइजेस कि फिर इसमें कंपनी को फायदा कहां हुआ? कंपनी जल्दी कॉल कर रही है तो पेनलाइज भी हो रही है, उसको कुछ ज्यादा ही प्रीमियम पे करना पड़ रहा है। ऐसे केस में कंपनी को सिर्फ ये फायदा है कि कंपनी इसलिए कॉल नहीं कर रही है कि मार्केट में रेट गिर गया है, बल्कि कंपनी को अब पैसों की जरूरत ही नहीं है इन्वेस्टर के, इसलिए अगर कॉल कर रही है तो कंपनी के लिए ये कॉल ऑप्शन फ्रूटफुल है। एक तरफ कंपनी को यहाँ डिसएडवांटेज ये है कि अगर मार्केट में रेट गिर गया है तो कंपनी को हायर प्राइस पर कॉल करना पड़ेगा,
वहीं दूसरी तरफ एडवांटेज ये भी है कि दीज आर इशूड एट अ हायर प्राइस एज कंपेयर टू कॉलेबल बॉन्ड्स. हमने क्या देखा था कि अगर स्ट्रेट बॉन्ड है तो 1000 रुपीज में इशू कर रहे हो और कॉलेबल बॉन्ड है तो सपोज 950 में इशू कर रहे हो, तो मेक होल कॉल ऑप्शन में आपको इतना डिसएडवांटेज नहीं आएगा बीइंग एन इशूअर कि आप 950 में इशू करें. आप सपोज 1095 जैसी प्राइस 995 जैसी प्राइस पर इशू कर पाएंगे. थोड़ा डिस्काउंट तो आएगा स्ट्रेट बॉन्ड के कंपैरिजन में, लेकिन उतना डिस्काउंट नहीं आएगा जितना कि कॉलेबल बॉन्ड्स के केस में होता है. तो दोनों ही चीजें हैं, अगर कुछ नुकसान है कंपनी के लिए तो कुछ फायदा भी है. चलिए अब नेक्स्ट जो हम कंसेप्ट डिस्कस करते हैं कॉल ऑप्शन के बाद में, वो है पुट ऑप्शन. कॉल ऑप्शन जैसे कंपनी के फायदे के लिए है और पुट ऑप्शन वैसे इन्वेस्टर के लिए फायदे के लिए है. बॉन्ड होल्डर कैन सेल इज बॉन्ड टू कंपनी बिफोर इट्स मैच्योरिटी नॉर्मली एट पार. मतलब बॉन्ड होल्डर के लिए ये नहीं है कि वो जल्दी सरेंडर कर रहा है तो उससे डिस्काउंट पे लिया जाएगा, उससे एट पार ही लिया जाएगा. सवाल ये है कि बॉन्ड होल्डर ऐसा करेगा क्यों, इस ऑप्शन को वो क्यों एक्सरसाइज करे, आखिर ऐसा क्या हुआ. एंड द आंसर इज वेरी सिंपल कि उसने 8% कूपन वाला बॉन्ड सब्सक्राइब करके रखा है और अगले 10 साल और बचे हुए हैं और मार्केट में रेट बढ़ के 12.5% हो गया है. ही इज फीलिंग एट डिसएडवांटेज कि यार मैं तो कम कूपन वाला बॉन्ड लेके बैठा हूँ, ऑब्वियसली ऐसे में मार्केट प्राइस भी बॉन्ड की बिलो पार चली गई होगी एट डिस्काउंट, लेकिन वो इस बॉन्ड को एट पार कंपनी के पास सरेंडर कर सकता है. दिस फैसिलिटी इज अवेलेबल. तो हम बोलेंगे नॉर्मली दिस ऑप्शन इज एक्सरसाइज्ड व्हेन मार्केट इंटरेस्ट रेट इज हायर देन कूपन रेट हेंस बॉन्ड इज quoted at a discount. सर ये तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो put option का feature ले लेना चाहिए, company को insist करना चाहिए कि वो put option दे हमको. But obviously these bonds will be issued at a higher price as compared to straight bonds. मतलब एक तरह से आप प्रीमियम पे करेंगे. मींस लोअर यील्ड. एक तरह से आप प्रीमियम देंगे. 1000 वाला बॉन्ड आपको 1050 रुपए में इनिशियली सब्सक्राइब करना पड़ेगा, क्योंकि अब आप एक फेवर चाह रहे हैं तो एक डिसएडवांटेज भी तो लेना पड़ेगा आपको. चलो ऑप्शंस की कैटेगरी में एक तीसरा ऑप्शन है और वो है कन्वर्टेबल बॉन्ड. नाम से बहुत क्लियर है कि बॉन्ड होल्डर के पास में एक चॉइस होगी कि वो अपने बॉन्ड को इक्विटी शेयर में कन्वर्ट कर सकता है. Normally issued for 5 to 10 years of maturity, and investor has option to convert bonds into fixed number of equity shares. ये बड़ी अच्छी फैसिलिटी है आपके पास. इफ मार्केट प्राइस ऑफ, कब हम इस ऑप्शन को एक्सरसाइज करेंगे, इक्विटी शेयर हैज गॉन अप, काफी ज्यादा बढ़ गया है, देन दिस ऑप्शन विल बी एक्सरसाइज्ड.
अब एक बाउंड बात और है, दीज बॉन्ड्स विल बी इशूड एट अ हायर प्राइस और मे बी इट ऑफर्स लोअर कूपन। अब कुछ एक्स्ट्रा एडवांटेज लेंगे तो बदले में कुछ डिसएडवांटेज तो बियर करना ही पड़ेगा। कन्वर्टेबल बॉन्ड्स के लिए कुछ स्पेशल टर्म्स यूज किए जाते हैं, जैसे एक होता है कन्वर्जन रेशियो, दैट इज नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स फॉर ईच बॉन्ड, से 40 शेयर्स पर बॉन्ड, और एक बॉन्ड की फेस वैल्यू 1000 रुपीज है। 1000 रुपए का एक बॉन्ड सरेंडर करके आप चाहें तो 40 शेयर कंपनी के ले सकते हैं, और अगर ना चाहें तो कोई जबरदस्ती नहीं है, अपने बॉन्ड को बॉन्ड ही रहने दीजिए और उसके कूपन को एंजॉय करिए, और मेच्योरिटी आने पर उसकी रिडेम्पशन प्राइस ले लीजिए। मतलब डाउनसाइड तो आपकी प्रोटेक्टेड है ही, मैं ये बात यहां लिख देता हूं। अगर शेयर का भाव गिर जाए तो डोंट वरी, आपको कोई लॉस नहीं लेना पड़ेगा, आप अपना कूपन लीजिए फिक्स्ड और लास्ट में पार वैल्यू ले लीजिए। डाउनसाइड इज प्रोटेक्टेड एंड अपसाइड इज ओपन, क्योंकि अगर शेयर का भाव बहुत बढ़ जाए तो आप अपने ऑप्शन को एक्सरसाइज कर लीजिए और उन महंगे शेयर्स को एंजॉय करिए। कन्वर्जन रेशियो मतलब एक बॉन्ड के बदले में आपको कितने शेयर मिलने वाले हैं, 40 शेयर मिलने वाले हैं, तो ये 40 क्या हो गया, कन्वर्जन रेशियो। नाउ क्वेश्चन इज कि आपको एक शेयर कितने का पड़ेगा। इस तरह से कन्वर्जन प्राइस का जो फॉर्मूला है वो है फेस वैल्यू ऑफ बॉन्ड डिवाइडेड बाय कन्वर्जन रेशियो। जैसे फेस वैल्यू है 1000 और 40 बॉन्ड आपको दिए जा रहे हैं, 40 शेयर आपको दिए जा रहे हैं, तो हर एक शेयर आपको कितने रुपए का पड़ा, 25। नाउ कन्वर्जन वैल्यू व्हाट इज दैट, दिस इज नंबर ऑफ शेयर्स इनटू मार्केट प्राइस पर शेयर। अब आपको 40 शेयर मिले, ठीक है, 10 रुपए उसकी फेस वैल्यू है, वो आपको 25 रुपए में पड़ा, लेकिन ये शेयर 100 रुपए में कोटेड है। आपको पड़ा 25 में, पर मार्केट में खरीदने जाते तो कितने का मिलता, 100 रुपए का, तो 4000 रुपए आपकी कन्वर्जन वैल्यू होगी। बड़ा मजा आएगा आपको, जो बॉन्ड की फेस वैल्यू 1000 है उसको शेयर में कन्वर्ट कर लो तो आपको 4000 रुपए मिल जाएंगे। लेकिन इफ इट हैज कॉल ऑप्शन, अब कहानी में बड़ा ट्विस्ट आ जाएगा। से एट रुपीज 1050 कंपनी ने कॉल ऑप्शन रखा है कि हम चाहें तो बॉन्ड को कॉल कर सकते हैं 1050 रुपए पर, तो आपका तो बड़ा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि 4000 रुपए आपको कन्वर्ट करने पे मिलेंगे, अगर आप कन्वर्ट नहीं करते और कंपनी आपका बॉन्ड कॉल कर लेती तो सिर्फ 1050 रुपए ही मिलेंगे। देयरफॉर इफ द कन्वर्जन ओ सॉरी वैल्यू इज सिग्निफिकेंटली हायर देन कॉल प्राइस, देन कंपनी में फोर्स टू कन्वर्ट। कंपनी अगर ऐसा इंडिकेशन देगी कि हम बॉन्ड कॉल कर लेंगे तो आप तुरंत अपने बॉन्ड को इक्विटी शेयर में कन्वर्ट कर लीजिए, क्योंकि एक बार बॉन्ड इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो गया फिर कंपनी कॉल नहीं कर पाएगी, सो दैट वे कंपनी कैन फोर्स इट, दैट इज कन्वर्टेबल बॉन्ड। अब और एक तरह का ऑप्शन भी होता है और उसको हम कहते हैं वॉरंट। कन्वर्जन कन्वर्टेबल बॉन्ड में तो क्या होता है, आप बॉन्ड दे के बदले में शेयर लेते हैं, लेकिन यहां यू हैव ऑप्शन टू
to buy a bondholder. U means bondholder. Bondholder has option to buy. Buy. Most important thing here is buy. Another important thing is option. Shares in company at a predetermined price. कंपनी ने आपको 1000 रुपीज का एक बॉन्ड इश्यू कर दिया, 5 ईयर्स की मेच्योरिटी दे दी और बोला कि फर्स्ट ईयर के एंड पर आप चाहें तो कंपनी के 2 शेयर खरीद सकते हैं एक बॉन्ड के सामने. अगर आपके पास 1000 बॉन्ड्स हैं तो आपके पास 2000 शेयर्स खरीदने का ऑप्शन है. तो सर मैं क्यों खरीदूं, क्यों, मेरी जेब से और पैसा लग जाएगा. कन्वर्टेबल में तो अच्छा था, बॉन्ड 2 शेयर ले लो, पैसा लगता नहीं था. यहाँ तो बॉन्ड तो रहेगा ही, उसका कूपन मिलेगा, उसकी मेच्योरिटी पर प्रिंसिपल मिलेगा, बट एडिशनली पैसा इन्वेस्ट करके और आप शेयर खरीद रहे हैं. नाउ इफ मार्केट प्राइस इज मोर देन ऑप्शन प्राइस, इसको मैं एक्सरसाइज प्राइस कह देता हूं, देन इन्वेस्टर दैट इज बॉन्ड होल्डर विल एक्सरसाइज हिज वॉरंट. इन वॉरंट्स को एक नाम और दिया जाता है, जी हाँ, स्वीटनर. मतलब इसका ये हो गया कि प्लेन बॉन्ड तो आपका बड़ा अच्छा अपील कर नहीं रहा था मार्केट में, तो आपने उसमें स्वीटनर डाल दिया, थोड़ा सा कुछ अट्रैक्शन डाल दिया. भाई बॉन्ड तो है ही तुम्हारा, लेकिन साथ में ऑप्शन टू बाय शेयर भी दे देते. शेयर का भाव गिर जाए तो डोंट वरी, ऑप्शन एक्सरसाइज मत करो. शेयर का भाव बढ़ जाए तो ऑप्शन एक्सरसाइज कर लो. सो दिस बॉन्ड इज गुड फॉर यंग फर्म्स जिनमें भी पब्लिक का फेथ नहीं है और पब्लिक शायद उनके बॉन्ड्स खरीदना ना चाहे, या यूं कहो शेयर्स भी ना खरीदना चाहे क्योंकि शेयर का भाव गिर सकता है, बट बॉन्ड्स के थ्रू वो अपना शेयर मार्केट में बेच सकते हैं. एंड लास्ट इन दिस कैटेगरी इज टाइपो एरर्स. Contingent convertible bonds, also named as CoCos. Now, what are CoCos? Bonds which are बिल्कुल सही पढ़ा आपने, ऐसे bond जो जिनका कन्वर्जन न तो कंपनी की चॉइस है न इन्वेस्टर की चॉइस है, कोई इवेंट होने पर ऑटोमेटिकली ये इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे. जनरली इस तरह के बॉन्ड कुछ यूरोपियन बैंक्स इश्यू करते हैं, दे हैव मिनिमम इक्विटी रेशो रिक्वायरमेंट कि उनकी कैपिटल स्ट्रक्चर में कम से कम इतने परसेंट इक्विटी तो होनी चाहिए. इफ इक्विटी रेशो रिड्यूसेस बिलो दैट लेवल देन कोकोज आर automatically converted into equity shares. अपने आप को equity share बन जाएगा क्योंकि equity का level जितना desired था उससे कम हो गया.
सर ये तो इन्वेस्टर का नुकसान है। हाँ लेकिन अगर पहले से ही बात पता है इन्वेस्टर को, वो ये समझ करके इन बॉन्ड को खरीद रहा है, तो इसको हम नुकसान नहीं कह सकते हैं। ये तो एक कंडीशन है। अगर आपको अच्छी लगती है तो मानिए, और अच्छी नहीं लगती है तो बॉन्ड सब्सक्राइब मत करिए। इट्स योर चॉइस। तो ये एक चैप्टर हमारा बॉन्ड्स के बेसिक के बारे में खत्म हुआ।